Okay, ji. Mama, lock please. And Samir, I have a question to ask. So, suitcase pack ho gaya. You're having a backpack on. Yeah. Kahan ja rahe hum? What's your guess? Hotel. You think we're going to a hotel? So, ji, hum ja rahe hain ek night stay ke liye. Yahan pe pass mein hotel hai. Native American tribe ka wo hotel hai. Bada acha, bahut acha banaya hai unhone. Wahan pe Native American artwork hai. Pehle ja chuke hain. February mein? No, January for our anniversary. Forgot where our anniversary is. Hall. Second time it's happening. कैसे देखो इल्जाम लगते हैं. मैं एनिवर्सरी की तो बात भी नहीं हुई. Anyways, वहाँ नहीं जाते. हम जनवरी में वहाँ गए थे. अपनी एनिवर्सरी के लिए वहाँ गए थे हम. और अब हम जा रहे हैं दोबारा उस होटल में. हमें बड़ा मजा आया था. चलो. This guy fell asleep in all of our preparations. देखो देखो. He hasn't been in this backpack in so long. Like I used to use this a lot when they were babies. They're like one half that age. But today he was just so tired, he wanted me to carry him and we were trying to pack and everything, so I was like, okay, go in the backpack and he was helping. Bahut tez English bol rahi hai na? Koi baat nahi. You get the idea. Oh, hi. Idhar mummy bhi baithe hain andar. Okay. Haan ji mummy, taiyari? Haan ji, taiyari. Hotel ja rahe hain, fir chale. Theek hai, chalo. Chalo. Summer wants the 10th floor because we're on the 10th floor the last time we stayed here, so we have to have the same Summer, experience. Summer remembers the room number, I bet you. Ask What's him. The room number we had last time, Summer? 10-22. You're right. Look, Mama, he's having hiccups, so he's getting interrupted. 10-22. Ah, gay hum. Hanji dadi. Hanji. Paunch gaya hum kabhi? We came to a hotel. मैं बता रहा था जैसे बड़ा डिफरेंट है यहाँ का नेटिव अमेरिकन की अपनी एक आर्ट है क्या बोलते हैं इसको टोटम टोटम पोल या टोटम पोल बड़ा यूनिक और बड़ा अच्छा होता है बहुत सारी ट्राइब्स हैं नेटिव अमेरिकन की अमेरिका में आपको उसके बारे में चेक इन कर लें फिर बताता हूँ मैं Hey guys, we're getting excited or what? Excited! Let's see, what are we most excited for about staying here? Summer wants to go swimming. What are you excited for, Kavya? Elevator! The elevator? You just want to go up and down the elevator over and over? This time we got a room on the 8th floor. Our favorite part of staying in a hotel is pushing the button. Oh, Summer's came right away and... Oh, Papa and Daddy. Hold on, they're one step behind. Don't go in without mommy at the back up. Hanji, mommy. Kaise hai abhi tak? Hanji, bahut sundar hai hotel. Bade sundar hai. Hai na? Haan. Welcome ji, aao ji. Zero three is which way, Samar? This way. Okay, take us. Find the room. Samar ko pata hai, 823 kidhar hai. Which number? No. 803. That's 8. Did you check the right side also? Oh, what? Hey, Summer. He went right on past. I'm so excited. 8, we won 3. Oh my gosh. Okay. Kabir, can you touch the key to it? Yeah. Oh, it's heavy. Okay, I'll hold it, guys. Wow. Hanji, mommy. काफी बड़ा है Should we open the curtain? Lights on, guys. Hey, 8th floor is still pretty high. मम्मी देखो ये सारी लाइट्स मम्मी आपको मैं सारा बताता हूँ ये ना रिजर्वेशन का है होटल तो ये मैं मम्मी को बता रहा हूँ आपको भी एक बारे में बताता हूँ आओ मम्मी ये जो होटल है ये है नेटिव अमेरिकन लैंड पे यानी कि जो अमेरिका के ओरिजिनल लोग थे यहाँ पे यूरोपियंस के आने से पहले उनका ये होटल है उनकी लैंड पे है पहले नेटिव अमेरिकन लोग रहते थे पर यूरोप से कुछ लोग आए उन्होंने जो है अमेरिका के ऊपर टेक ओवर कर लिया लैंड उनके हड़प ली फिर एग्रीमेंट साइन करवाए नेटिव अमेरिकन लोगों के साथ इंग्लिश में थे लोगों को समझ में नहीं आए तो उन्होंने जो था साइन कर दिए बंदूक की नोक पे उनसे साइन करवाए और उनको बोला गया यूरोपियंस ने बोला नेटिव अमेरिकन को कि आपके पास सिर्फ कुछ ये हिस्से हैं इस देश में रहने के लिए आप वहीं पे रह सकते हो
आप कहीं और नहीं रह सकते। तो ये जो होटल है नेटिव अमेरिकन लोगों ने यहाँ पे अपनी जमीन पे बनाया है, बड़ा अच्छा होटल बनाया है और अपनी जो है आज जो इनका कल्चर है इन्होंने बड़े तरीके से बखूबी यहाँ पे इनको इन्होंने डिस्प्ले किया है, शोकेस किया है, बड़ा अच्छा मुझे लगता है। कलर्स बड़े अच्छे हैं और ये है जी इनकी कहानी। ये इनका इंडियंस भी लिखा होता है, ये इंडियंस से। वो एक और कहानी है, जब कोलंबस आया था ना, जब कोलंबस आया था अमेरिका में, वो टूर कर रहा था तो वो अमेरिका में यहाँ पे आया तो उसको लगा वो इंडिया पहुंच गया। कोलंबस जब आया था ना 1620 में ऐसे कुछ तब आया था, 1700 पता नहीं जब आया था, तो उसको लगा वो इंडिया पहुंच गया तो उसने खबर फैला दी, ओ आई हैव रीच्ड इंडिया इंडिया। तो तब से इंडियंस बोला जाता है इनको, नेटिव अमेरिकन लोग, नेटिव अमेरिकन या फिर इंडियंस भी बोला जाता है, इसीलिए आप इंडियंस देखते हो। ये थोड़ी सी हिस्ट्री का लेसन आपके लिए हो गया। तो जी एक और अच्छा दिन निकलने वाला है, हम यहाँ पे रुकेंगे, डिनर करेंगे, मस्ती करेंगे, मौज करेंगे और आपको हम अपनी जर्नी पे साथ में लेके चलेंगे। मम्मी दरअसल ताजी ताजी नई एप्पल वॉच पहन के बैठी है ना, ये देखो मम्मी को धीरे धीरे फीचर्स इसके समझ में आ रहे हैं, तो मम्मी को मजा आ रहा है बहुत। अपनी मम्मी जो है हार्ट बीट रेगुलर देखती रहती है, थोड़ा बहुत जब चलती है तो हार्ट बीट 100-105 हो जाती है। मेरे को कहती है सागर मेरी हार्ट बीट तेज हो गई, मैं कहा बैठ जाओ 10-15 मिनट बैठने के बाद वही 70-75 पे आ जाती है। तो अब मम्मी को पता नहीं अब अच्छा है या ये बीमारी एक लेती है मम्मी को कि बार बार चेक करती रहेंगी। इधर इनकी चल रही है बेड मस्ती और मैं दिखाता हूँ आपको इनका बाथरूम। ये नहाने का शावर एरिया बड़ा साफ सुथरा, टॉवल्स, बाथरोब्स उधर नीचे टॉवल, इधर बैठ के मेकअप करने के लिए मम्मी ने या मैडम ने अगर मेकअप करना हो तो ये आपके लिए जगह है जी। बाथरोब भी पहनेंगे और इधर ये बाथरूम। झकास, बहुत बढ़िया है, पैसा वसूल है। हम यहाँ रुकते हैं और थोड़ा सा रेस्ट करते हैं और फिर डिनर और पूल दो चीजें करनी है वो करेंगे। ओ वाह भी वाह, क्या दे रहे हो? दिस इज वन साइड, दिस इज एप्पल साइड, सो लेट मी टेक दिस वन। एप्पल्स ऑन या एंड द अदर साइड इज एप्रिकॉट। थैंक यू। और ये उनके हैं उधर अपना, उनका चल रहा है, वो बैठा है बड़ा छोटे से काम करवा रहा है। ओए है, और वो अभी काउंटिंग कर रहा है। ओए है, धूप भी निकल आई, धूप के पास में कमरा मिला है मतलब इस साइड पे। क्या प्लान है अब? Kids are asking to go to, not asking, demanding to go to the pool now. और डिनर कब करना है और क्या करना है? Dinner we'll have to see after swimming. अच्छा। We should take care of swimming first. It's not good to make them wait. They're waiting so patiently. आ गई चेयर, आ गई दोबारा। Oh. मम्मी ने स्विमिंग जाना नहीं है तो मम्मी यहाँ बैठे हैं। बाकी ये अपना भाई साहब एक तैयार है, दूसरा वाला ये तैयार है, हम भी तैयार हो गए हैं, बाथरूम इनके पहन लिए हैं। इधर हमारी मैडम भी तैयार है। अच्छा चलो देखते हैं, चलते हैं स्विमिंग पे, यही हमारा एंजॉय है, यही हम रुकने आए हैं यहाँ पे। यहाँ पे सारी होटल चेन है, हिल्टन की, मैरियट की और बेस्ट वेस्टर्न की, और कोई भी आप सोचोगे हर मतलब 10 से 15 मील दूर सारी चेन्स के अलग अलग प्रॉपर्टीज बनी हुई हैं। पर मैं भी काफ़ी में रुका हूँ, बट ये जो मुझे अभी तक फील आई है ना, इसकी बड़ी एक अच्छी फील आई है, बड़ी कोजी फीलिंग आती है इसकी, तो अपना फन है। We got you. We got you.
हाँ जी, तो हमारा पूल हो गया, अब बज गए शाम के 6:30, चेंज करेंगे, कसिनो जाएंगे, कसिनो की भी आपको स्टोरी बताता हूँ, और वुड फायर पिज्जा खाएंगे। हाँ जी, तो पूल से वापस आ गए, नहा लिए धो लिए, फ्रेश हो गए, अब जा रहे हैं हम नीचे। यहाँ पे इनके होटल के अंदर ही कसिनो बना हुआ है और वहीं पे रेस्टोरेंट्स हैं, अभी हम वहाँ से जाएंगे। तो वैसे तो वाशिंगटन स्टेट में हर एक स्टेट का यहाँ पे अपना अपना लॉ होता है कि क्या अलाउड है क्या नहीं है, पर यहाँ पे वाशिंगटन स्टेट में कसिनोज वैसे अलाउड नहीं है। आपने सुना होगा लास वेगस, वहाँ पे कसिनोज अलाउड है, पर उनकी स्टेट नेवाडा वही एक स्टेट है आई थिंक जो अलाउ करती है। मे बी एक अटलांटिक सिटी भी है वहाँ पे भी शायद है, बट वाशिंगटन स्टेट में अलाउड नहीं है। पर यहाँ पे कसिनो इसलिए है क्योंकि जैसे मैंने आपको भी बताया कि ये रिजर्वेशन लैंड है, ट्राइबल्स की लैंड है, नेटिव अमेरिकन लोगों की है। तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए थे, इन लोगों को ये लैंड मिली थी, तो उन्होंने ये कहा था कि इस लैंड पे जो भी ये ट्राइबल लैंड होगी वो लॉज कानून वगैरह नेटिव अमेरिकन लोगों के होंगे। तो कसिनो इसलिए इस रिजर्वेशन लैंड पे अलाउड है, और लोग यहाँ पे स्पेशली गोरे, इंडिया से, चाइना से, जापान से, कहाँ कहाँ से नहीं, हर कोई खेलने आता है यहाँ पे कसिनो से, और बहुत सारी स्लॉट मशीन्स लगी हैं। तो चलते हैं जी। ये कसिनो है मम्मी, हाँ। देखो सुंदर बना, हाँ चलो। We have no idea how gambling works. We have no idea how to tell if someone is about to win or just won or what is happening. We're just sort of watching what's going on, checking it out. It's bright, it's colorful, there's a lot of people out. So that's what's fun for us. इन्हीं के अंदर यहाँ पे वुड फायर पिज्जा है, ब्लेजिंग कैडल्स, हाँ तो हम खाएंगे, भूख बहुत जबरदस्त लग गई है। पिज्जा ऑर्डर करेंगे, वुड फायर वाला खाएंगे, रूम में लेके जाएंगे। यहाँ पे ये अलाउ नहीं करेंगे क्योंकि कसिनो फ्लोर है, कसिनो फ्लोर पे ये कहते हैं कि बच्चों को अलाउड नहीं है, पर ये बच्चे इसलिए आए हुए हैं क्योंकि हमारे साथ ये रेस्टोरेंट पे जा रहे हैं, और इन्होंने बोला तो बच्चे एक लाइन में होने चाहिए आपके साथ, तो बच्चे हमारे साथ हैं, तो हम अब ऑर्डर करते हैं। मेरा नंबर आ गया, मुझे पता भी नहीं अभी क्या ऑर्डर करना है, तो ऑर्डर करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। बड़ा अलग सा एक्सपीरियंस है यहाँ पे, मुझे, मैं गैम्बलिंग करता नहीं हूँ तो मुझे कुछ नहीं पता क्या मशीन किस चीज़ के लिए है, बट सैकड़ों की तादाद में मशीनें लगी हुई हैं यहाँ पे और लोग खेली जा रहे हैं, खेली जा रहे हैं। हाँ जी, फर्स्ट टाइम फॉर एवरीथिंग। हाँ जी, बच्चे सो गए ऊपर, हमने मम्मी को बोला कि आप थोड़ा सा इनको अभी सो जाओ साथ में, पर अगर कोई उठ जाए तो हमें फ़ोन कर देना। हम नीचे यहाँ पे आए हैं थोड़ा घूमने कसिनो में, और हम मशीन पे बैठे थे यहाँ पे, हमें पता भी नहीं कैसे चलती है क्योंकि हमने अभी तक हमने गैम्बलिंग कभी करी नहीं है, तो हमने बारटेंडर को बुलाया। हम यहाँ पे जो है कैश डाल देते, यहाँ पे डलता नहीं है, वो कहते हैं यहाँ पे डालो। तो $1 डालते हैं, देखते हैं क्या होता है। Jacks are better? I have no idea. What do you do? Well, a queen is better than a jack, right? Oh my god, I want our dollar back. Ooh, select bet. Oh my god, we have no idea. No, yeah. What's better than a jack? Held. Draw. Keep on draw. Look, it's 99 cents already. We've already wasted something. Draw? Yeah. Go DJ. Ah! 101! But it should show you anyway. We got down to 75 cents. Oh. And then somehow, I don't know what happened, we were back to a dollar. Okay. Like, yay, we got a dollar back.
Okay. We're not big spenders. Oh, you as got you a can flush, see. Maybe. I don't know. Yeah, we got oh, no yeah, idea. You got this. It's a flush. All spades. Oh, well, that see, we definitely knew. तो हमने अपनी गैम्बलिंग करनी जितनी करनी थी $1 डाला, एक एक सेंट की बेट थी। हम हारते गए हारते गए हारते गए, 75 सेंट पे पहुंच गए। पता नहीं फिर क्या हुआ, फ्लश आ गया इसने लिखा हुआ। हम वापस $1 पे पहुंच गए। जैसे एक पे पहुंचे हमने कहा कैश आउट। हमें हमारा $1 मिल गया। हमने कहा हमें नहीं खेलना क्योंकि हमें समझ नहीं आ रही गेम। तो हमने अपने $1 लिया। अब हम ATM जाएंगे, इसको देंगे अपना $1 वापस लेंगे और उसकी लॉलीपॉप खाएंगे। All right, now he's hooked. $1 in, $1 out, $1 in again. Oh wow. पौने चार गुना हो गए पैसे एकदम यार। रिपीट बैठ। We still have no idea how this works. We're still just randomly hitting buttons. I see people just like hitting this button. All right, well, our gambling was a little bit of a fail. We got a souvenir ticket out of it. Yeah, we left with 13 cents on our little ticket, and then we couldn't find anywhere to cash out 13 cents. So we're like, well, okay, our dollar is just gone. That's part of the experience, right? Yeah. So we just came out to the car to get a blanket for the kids or mommy if they need it in the night, and some water bottles. And I think for tonight we've had a successful day. Yeah, very nice. And we'll meet you again in the morning. See what to do for breakfast. See you then. Good morning. Good morning. Heading out for breakfast. Good morning, ji. हम उठ गए थोड़ा सा. बिना अलार्म के उठे थे तो 8 बज गए और अब हम निकल रहे हैं नाश्ते के लिए। होटल में नाश्ता है कैफ़े में, बट वेजिटेरियन ऑप्शंस कम थी तो इसलिए हम बाहर जा रहे हैं। देखते हैं कहाँ जाते हैं जहाँ सब खा पाएँ, मम्मी भी, बच्चे भी और हम भी। तो सब चल रहे हैं नाश्ते के लिए। बस चलो चलो चले मम्मी नाश्ते के लिए। चलो गाइस, ओ बस तो हमारे लिए है नहीं। तो यहाँ पे एक बड़ी अच्छी चीज़ करते हैं कि बच्चों के लिए कलरिंग शीट्स और कलर्स क्रेयॉन्स रखे होते हैं कि बच्चे अपने आप जो हैं बिज़ी हो जाएं और हम जो हैं थोड़ा सा ऑर्डर ढंग से कर लें या रेस्ट कर लें या कुछ भी, बच्चे ऑक्यूपाइड हो जाते हैं बड़ी अच्छी चीज़ें। तो जी हम आए नाश्ते के लिए IHOP में। इसका नाम है इंटरनेशनल हाउस ऑफ पैनकेक्स। बहुत बहुत तरह की वैरायटियाँ हैं यहाँ पे पैनकेक्स की, फ्रेश फ्रूट की, टोस्ट की, ऑमलेट्स की। नॉन वेजिटेरियन तो बहुत है, हम खाते नहीं तो सिर्फ देखते भी नहीं हैं। तो अभी हमने मंगवाया है कुछ सामान, आपको फिर अब हम दिखाते हैं। बड़ा अच्छा कलरफुल नाश्ता आया है। कहते हैं ना कलर खाने चाहिए नाश्ते में, तो हम ये खा रहे हैं तो खाते हैं। हाँ जी खाएं। Yes, definitely. These kids have been not so patiently waiting. Okay. They're ready for it. मम्मी आपको मज़ा आ गया होटल में? हाँ आ गया मज़ा, होटल बहुत बढ़िया था। ठीक है चलो बढ़िया है। Hey guys, well. हाँ मैडम। We made it just at 12:30. The checkout was at 12, but when we checked in, we asked if we could have extra time. They said we could stay till 12:30, and we were like screeching into the desk at 12:30 on the dot. So we did all get ready and stuff. We were just throwing things in bags. So now we can catch our breath and yeah, we had a wonderful time. Enjoyment के साथ साथ adventure भी हो गया मेरे को। पसीने आ गए क्योंकि भाग भाग के हमने जो है लास्ट में बिल्कुल चेकआउट करा। $25 एक्स्ट्रा ले लेते पर हमने कहा क्यों देने भी, मतलब मैं 5-10 मिनट के लिए $25। तो हमने फटाफट पहले मैं आ गया चेकआउट करने के लिए और फिर एलिसा आ गई बच्चों के साथ। मेरा साथी समर मेरे साथ था, ही हेल्प मी चेकआउट। मेरे पीछे आप देख रहे हो बड़ी सुंदर इनकी टोटम पोल है इनका ट्राइब का। तो शुड बी द सेंड द वीडियो हियर। चलो जी ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, आपको ये नेटिव अमेरिकन होटल अच्छा लगा है, आपको पसंद आया है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, कमेंट करके बताना आपको अच्छा लगा या नहीं। एंड अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें
और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको पता लगे हमारी वीडियोस कब रिलीज़ हो रही हैं। अभी तो है, हम कोशिश कर रहे हैं आपको वीडियो हफ्ते में एक या दो कम से कम रिलीज़ कर दें ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें। तो मिलते हैं तब तक अगली वीडियो में जी। बाय बाय, टेक केयर, बाय, सी यू नेक्स्ट टाइम गाइस। बाय कर दो, बाय बाय कर दो, बाय बॉय। चलो बाय दादी, बाय।